हेलो फैमिली, हमारे यूपी लखनऊ में हो चुकी है बारिश स्टार्ट। आप देख सकते हो, ये देखिए टन। पर ज़्यादा देर बारिश नहीं होती है, थोड़ी बारिश होती है, उसके बाद अपने आप चली जाती है। मतलब ऐसे बारिश होती है कि आप नहाने के लिए या वीडियो बनाने के लिए आप जाओ, और जब तक आप रेडी होके वहाँ तक जाओगे तब तक बारिश गई। इस तरीके से यहाँ पे बारिश हो रही है। आपके यहाँ बारिश हो रही है? कमेंट करके ज़रूर बताना। गाइस, मेरा तो नहाने को बहुत मन हो रहा है, लेकिन आप मेरी हाथ देख सकते हो, पहले से फूली हुई है। और अगर कीड़ा मतलब कोई भी मतलब बारिश का पानी ज़्यादा साफ नहीं होता है ना, तो अगर वो आँखों में चला गया तो और बेकार हो सकती है मेरी। इसलिए आपको नहीं नहाना है। मेरा भाई तो नहा रहा है।